जी, ये सब भाई तो जानते ही होंगे यार, हमारा पी ट्रैप और सेंट्री का सीवरेज का पाइप होता है जो उसको डॉक्टरी पट्टी के साथ और सीमेंट के साथ ना कंबाइन किया जाता है ताकि इसमें इन फ्यूचर कोई भी हमारी लीकेज का खतरा ना रहे, ठीक है? और ये भाई देखें हाथ के साथ किस तरह उसको लेप कर रहे हैं कि पट्टी के अंदर तक हमारा नींबू चला जाए। और आजकल कह रहे हैं कि कोई लोग काम करने को पसंद ही नहीं ज़्यादा करते। ये देखिए किस तरह हाथ उनके नीलू के साथ लिबड़े हुए हैं। जो भी मेहनत करता है ना, रब उसे नवाज़ता ही नवाज़ता है। थोड़ी देर बाद हो, एट द एंड हो, उसका एंड अच्छा ही होता है जो अच्छा काम करता है। बाकी जिसने भी यार घर की कंस्ट्रक्शन का वर्क कोई भी करवाना हो ना, तो वो राब्ता कर सकता है।